हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाने वाली हूँ जो न सिर्फ हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है बल्कि बढ़ती थकान, सर्दी जुकाम और वायरल इन्फेक्शन से भी बचाता है। इस ड्रिंक को बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए ड्रिंक बनाने के लिए यहाँ हम एक सॉस पैन में 1 गिलास पानी लेंगे। पानी में सबसे पहले तेज़पत्ता डालेंगे। तेज़पत्ता में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हैं और डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। ये इम्यून सिस्टम को नेचुरली बूस्ट करता है। अब हम यहाँ 4 से 5 लौंग डालेंगे। लौंग में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होते हैं जो थ्रोट इन्फेक्शन और सर्दी जुकाम में बहुत ही उपयोगी होता है। लौंग हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने में हेल्प करता है। तीसरा इंग्रेडिएंट यहाँ काली मिर्च है। हम यहाँ काली मिर्च के 4 से 5 दाने लेंगे। काली मिर्च हमारे शरीर में अब्जॉर्बेशन को इम्प्रूव करती है। ये मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है। अब हम यहाँ आधी चम्मच घिसा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक एक नेचुरल एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट है जो सोर, थ्रोट और कंजेशन में राहत देता है। अब हम यहाँ 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है जो इन्फेक्शन से लड़ने में हेल्प करता है और बॉडी के नेचुरल डिफेंस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अब हम इसमें काला नमक डालेंगे। अब हम इसमें 7 से 8 तुलसी के पत्ते डालेंगे। तुलसी एक आयुर्वेदिक हर्ब है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। 1/4 चम्मच अब हम यहाँ अजवाइन डालेंगे। अजवाइन डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और कोल्ड कफ से रिलीफ देता है। आखिर में गुड़ डालेंगे। गुड़ लीवर को डिटॉक्स करता है और ये एक नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर भी है। गुड़ डालने से ड्रिंक का टेस्ट बैलेंस्ड हो जाता है। ड्रिंक न ज़्यादा कड़वा लगता है और न ज़्यादा मीठा लगता है। सारी चीज़ों को यहाँ हमने अच्छे से उबाल लिया है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे छान लेंगे। इस ड्रिंक को आप डेली पी करके देखिए। बदलते मौसम में जितनी भी परेशानियाँ होती है, सर्दी जुकाम, सर दर्द, इस ड्रिंक को पीने से बिल्कुल ही ठीक हो जाएंगे। ये एक नेचुरल और इफ़ेक्टिव तरीका है अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने का। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।